अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने वाला हूँ हैदराबादी हाइपेड पतीरा और यमिनी का एक बहुत ही अच्छा फार्म रॉयल नवाबी गोट फार्म जो गुजरात में है। और यहाँ पे 4 हैदराबादी बकरे हैं, जिसमें से 4 हैदराबादी नहीं, एक हाइपेड है। और पहला बकरा गुलाबी में है, जिसके कान की लंबाई 17.5 और 8 है। जैसा आपको ये दिखे, ये प्योर गुलाबी में, इसको खाली एक गर्दन पे पैच है और एक इसके पैर पे पैच है। और ये मार्बल सिंग मार्बल खुर में। और दूसरा वीडियो जो है वो आपको मैं दिखा दूंगा, वो अबलग कलर में है, उसके वो 2 दांत पे और उसके कान 20 इंच है। इस गुलाबी वाला ये 2 दांत पे और इसके कान 17.5 है। ये देख सकते हैं, सारे ब्रीडर्स हैं इनके। ये जो आपको साइड में एक अबलग बकरा दिख रहा होगा, उसके कान का साइज़ 20 इंच है और वो 2 दांत पे है और 8.5 इंच उसकी चकलान है। और ये एक नासी अबलग एक और, इसके 18-8 कान है। और एक और नासी जो इनका मेन ब्रीडर है, पूरा नासी है, उसकी वो भी आपको आगे दिखेगा। उसके कान की लंबाई 18-8 है और ये हाईपैड है। फ़ोन नंबर वीडियो क्लास में दे दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।